ये आदमी एक वीडियो देख रहा होता है जिसमें दिखाया जाता है अब मार्केट में एक ऐसी कोल्ड ड्रिंक आने लगी है जिसको आप खा भी सकते हो। लेकिन इस आदमी को वीडियो पे जरा भी यकीन नहीं होता तो ये भी कुछ कोल्ड ड्रिंक ले आता है और साथ ही एक बर्तन भी ले आता है और इसमें एक कोल्ड ड्रिंक को डाल देता है और ऊपर से इसमें खाने वाली कोल्ड ड्रिंक डाल देता है और फिर इसको अच्छे से पकाकर बोतल में दोबारा से डाल देता है और इसको कुछ देर के लिए फ्रिज में रख देता है। लेकिन क्या ये कोल्ड ड्रिंक खाने वाली कोल्ड ड्रिंक बनेगी या फिर नहीं? लेकिन वो देखने से पानी और शराब में से किसको पीना पसंद करते हैं? पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करे। याद रहे ये काम सिर्फ वही करेगा जो पानी को पसंद करते हैं। लाइक सब्सक्राइब करके रीमिक्स वाले पर क्लिक करके यूज द साउंड पर प्रेस करते हैं तो कुछ इस तरह मैजिक हो।